हेडफोन जैक अडेप्टर फॉर आईफोन एक्सेस, और ये हमें पड़ा है 800 रुपये का एप्पल स्टोर से। इसे एक बार साइड में रख के देखते हैं और बॉक्स में क्या क्या है। स्टार्ट, और ये इतनी छोटी सी क्विक स्टार्ट गाइड बुक, इंफॉर्मेशन एंड वारंटी समरी। दोस्तों ये है, ये आईफोन एक्स के साथ आता था, लेकिन आईफोन एक्सेस में इन्होंने निकाल दिया एप्पल वालों ने। पता नहीं यार क्या कंजूसी कर रहे हैं। चलो, हमें ज़रूरत थी, हमें लेना पड़ा।